क्या आप लोग जानते हैं टाइटानोबोआ अमेज़न वर्षावन का एक विशालकाय सांप था जो लगभग 60 मिलियन साल पहले पृथ्वी पर रहता था। यह सांप लगभग 42 फीट 12.8 मीटर लंबा और लगभग 135 किलोग्राम 500 पाउंड वजनी था। टाइटानोबोआ विश्व का सबसे बड़ा ज्ञात सांप माना जाता है। इसका जीवाश्म कोलंबिया के सेरेहान कोयला खदान में खोजा गया था। टाइटानोबोआ पानी और दलदल क्षेत्रों में रहता था और यह विशाल शिकार को निगलने में सक्षम था। ऐसे ही रहस्यमयी चीजें जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।